हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल लर्न विद भरत अरोड़ा। तो आज का हमारा टॉपिक है फोनिक साउंड। तो पहले हम यह जानेंगे कि ये फोनिक साउंड क्या होते हैं। इंग्लिश के जो भी अल्फ़ाबेट्स हम बोलते हैं ए टू जेड तक के, उन सभी की साउंड आती है ए टू जेड तक के लेटर्स की, और हर अल्फ़ाबेट्स की हर लेटर की साउंड अलग अलग होती है। इसी साउंड को हम फोनिक साउंड कहते हैं। और जब हम इसे बोलते हैं तो उसमें कौन सी साउंड आती है वही आज हम सीखेंगे। तो स्टार्ट करते हैं लेटर ए से। तो ए की साउंड आती है ए। ए जिसे हिंदी में अपने ए एनक लिखते हैं। इस तरह से जब हम बोलते हैं तो ये साउंड आती है इसकी ए। ए एप्पल, ए एंट, ए एक्स। तो हम सिंगल लेटर की साउंड को सीख रहे हैं तो हम स्पेलिंग की भी फर्स्ट लेटर की साउंड को ही फोकस करेंगे। तो जैसे ए बोलते हैं तो ए एप्पल, ए एंट, ए एक्स। तो हमारी जो फर्स्ट साउंड है ए आ रही है। बी, बी की साउंड आती है ब। तो हम जो भी स्पेलिंग बोलेंगे वो ब से स्टार्ट होगी। बी बॉल, बी बैट, बी बस। तो हमें बच्चे को इस तरह सिखाने हैं, बी बॉल, बी बैट, बी बस। सी की साउंड आती है क। सी कैट, सी कप, सी कार। तो इसमें क की साउंड आ रही है सभी फर्स्ट लेटर में। डी की साउंड होती है ड। तो जो भी हम स्पेलिंग बोलेंगे उसमें ड की साउंड आएगी। डी डॉग, डी डक, डी ड्रम। ई, ई की साउंड ए। ई एलिफेंट, ई एग, ई एल्फ। एफ फ, इसकी साउंड होती है फ। एफ फैन, एफ फिश, एफ फ्रॉग। जी ग, जब हम जी से की को भी स्पेलिंग बोलेंगे तो ग से स्टार्ट होगी। जी गगन, जी गर्ल, जी गॉड। एच ह, एच की साउंड होती है ह। इसमें हम देखेंगे जो भी स्पेलिंग है हम बोलेंगे तो उसकी स्टार्टिंग ह शब्द से हो गई। एच हैंड, एच हॉर्स, हट। आई, ई,
ink, India, in, नेक्स्ट लेटर है जे, जे की साउंड ज, जे से स्टार्ट होने वाली कोई भी स्पेलिंग हम बोलेंगे तो वो ज से बोली जाएगी। जे जग, जे जोकर, जे जीप, के साउंड क, काइट, के काइट, के किंग, के की, एल लो, एल लॉयन, इसमें ल की साउंड आएगी, ल लॉयन, एल लेग एंड लैम्प, एम म, एम की साउंड म, एम मैन, एम माउस, एम monkey, एन न, एन की साउंड न होती है, एन नेस्ट, एन नोज, एन निब, ओ, ओ की साउंड ओ, ऑक्स, ओपन, ऑरेंज, पी, प, पी की साउंड प, पी पैरेट, पी पैन, पी पिंक, क्यू, क्यू की साउंड होती फ, क्यू, क्यू क्वीन, क्यू क्यू, आर रफ, आर रोज, आर रैट, आर रैबिट, एस,
एस की साउंड स, एस स्नेक, एस स्वान, एस सन, टी, टी की साउंड ट, टी टब, टी टॉप, टी टाइगर, यू, यू की साउंड अ, जब भी हम यू से स्टार्ट होने वाली स्पेलिंग बोलेंगे तो उसमें अ की साउंड आएगी, वो अ से स्टार्ट होगी। यू अर्न, योर अम्ब्रेला, यू अप, वी, व, वी वैन, विवास, डब्ल्यू, व, वी वॉच, सॉरी, डब्ल्यू वॉच, डब्ल्यू वॉल, डब्ल्यू वाटर, एक्स, इसकी साउंड होती है एक्स की साउंड आती है इसके लास्ट में, एक्स, एक्स मार्क, एक्सरे, वाई, वाई के साउंड यो, वाइयाक, वाइयाच, वाइयेलो, जेड, जेड की साउंड ज, जेड जेब्रा, जेड जू, एंड जेड जीरो। तो आज हमने जो भी साउंड सीखी है इससे बच्चे को कोई भी वर्ड और सेंटेंस पढ़ने में बहुत आसानी होगी और धीरे धीरे वो इस तरह से इंग्लिश बोलना सीख जाएगा, क्योंकि जितने भी वर्ड्स और स्पेलिंग सेंटेंस बनते हैं वो ए टू जेड अल्फ़ाबेट से ही बनते हैं। हमने जितनी भी स्पेलिंग सीखी है उनमें ए टू जेड तक के सभी लेटर्स की साउंड आई है। थैंक यू, हैव अ गुड डे।